हेलो फ्रेंड्स, मैं कलीम। स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, ये गाड़ी है महिंद्रा की सुप्रो और ये गाड़ी मेरे पास टो करके आई है। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी तो हमने इसका चेक किया, फ्यूल का सप्लाई भी ठीक था। तो हमने इसका फ्यूल का जो सप्लाई है ये वाला पाइप निकाल के देखा, इसका मोटर चल रहा है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो हमने इसमें स्कैनर अपना फंसाया है, स्कैन किया तो ये कोड आ रहा है फ्रेंड्स। ये कोड तो ये है हमारा कूलेंट टेम्परेचर का, मगर इसका अभी कोई स्टार्टिंग से प्रॉब्लम नहीं है। मगर ये जो कोड आ रहा है फ्रेंड्स, P020-200 सिलेंडर 2 इंजेक्टर ओपन। तो इसका सर्किट हम देखेंगे इंजेक्टर का। तो फ्रेंड्स, ये है इसका 2 नंबर इंजेक्टर का सर्किट। इसको कॉप्टर को ओपन करके यहाँ लॉक होता है, लॉक को दबा के इधर फिर हम निकालेंगे और इसकी वायरिंग चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो कपलर है 2 नंबर इंजेक्टर का जो कोड बता रहा था, तो इसमें बीमारी ये निकला कि ये थोड़ा सा पीछे हट गया था। ये कपलर जो है ये थोड़ा सा पीछे हट गया था, इसलिए कोड आ रहा था। तो हम इसकी वायरिंग हमने चेक किया तो वायरिंग सही निकला है, कोई लूज नहीं है। तो हम इसको लगाते हैं और गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं। तो अभी हमने इसका कपलर जो है वो बैठा दिया यहाँ पर प्रॉपर तरीके से और स्कैन करते हैं और कोड डिलीट करते हैं और गाड़ी स्टार्ट करते हैं। तो हमारा ये कोड है, इसको कोड को करते हैं क्लियर और फिर इसको रीड करते हैं। तो अभी नो ट्रबल कोड आ रहा है और गाड़ी सेल्फ मार कर देखते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी गाड़ी है स्टार्ट हो चुकी है गाड़ी और इसके प्रॉब्लम ये कपलर निकला इसका इंजेक्टर का और कोड भी अभी कोई नहीं आ रहा है और गाड़ी स्टार्ट है। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी जानकारी अगले वीडियो में देते हैं कोई। तब तक के लिए धन्यवाद।